सरकारी चाउमीन फ्री में खाइए। अरे क्या सच में फ्री में? हाँ हाँ ठीक है, मुझे एक प्लेट लगा दो। ये तो बकरा फंस गया। अरे जल्दी जल्दी लाओ ना। अभी लाती हूँ। आज तो मजा आ जाएगा। अरे ये लो साहब चाउमीन। अरे ये क्या सूखा चाउमीन? इसमें तो चटनी ही नहीं है। चटनी खत्म हो गई। तेरे पास नहीं तो किया हुआ, उनके पास है चटनी। अरे ये चटनी कितने की है? हाँ क्या बोला? ये चटनी मैं तुम्हें फ्री में दे जाऊंगा। तुमसे मुझे चाउमीन खिलाते रहियो। मजा आ गया खाने में। अरे मैं आता हूँ, ठीक है? ए रुको, कहाँ जा रहे हो? पैसे तो देते जाओ। अबे कहे के पैसे? क्या होता है फ्री में चाउमीन मिलेगा? लिखा तो है चाउमीन फ्री में, लेकिन प्लेट का 100 रुपया लगेगा। हाँ? अरे ये चीटिंग है बहुत ही। ये ले तेरे पैसे। मुझसे चला कि। अरे दोस्तों सिर्फ लाइक कर दो।